दोस्तों, ये लड़का एक रस्सी गले में डालकर फांसी लगा रहा होता है। तभी सामने वाले घर में एक आइटम को देखकर ये लड़का अपने फंसी वाले आइडिया को रोक देता है और आइटम को एक कागज में हाय लिखता है। लेकिन यह आइटम इसे भाव नहीं देती है। तभी लड़का समझ जाता है कि इसके दाढ़ी और बाल बहुत बड़े हो गए हैं, इसलिए यह आइटम इसे भाव नहीं दे रही है। तो यह तुरंत सेव करने लगता है। फिर यह दोबारा आइटम को हाय कहता है, तो यह आइटम भी इससे बात करने लगती है। फिर यह आइटम इसे अपनी परेशानी बताती है, तो ये लड़का उसकी परेशानी का हल निकालता है। लेकिन तभी ये आदमी इस लड़की की तरफ बढ़ने लगता है।